आप कुछ दिन के लिए यहाँ छुट्टी मनाने आए थे। बेसिकली आप सेटल्ड हैं सिडनी में, राइट? जी हाँ, तो सिडनी में रहते हैं, कुछ दिन के लिए छुट्टी के लिए आए थे। आपको कितने दिन का छुट्टी था अभी? 5 हफ्ते। 5 हफ्ते का छुट्टी था। तो आपका जो इनिशियली लेवल पे आपका नेक, मिड बैक और लोअर बैक जो था वो बहुत ज़्यादा स्टिफ था। जी। तो आप मेरे को बताइए थोड़ा सा आपका एक्सपीरियंस क्या रहा और आपका भी कैसा आप महसूस कर रहे हैं? जी हम बहुत बढ़िया। मैं आईटी में काम करता हूँ और मेरा एक्सरसाइज रूटीन इट वेरीज़। तो काफ़ी मेरी नेक में स्टिफनेस रहती है। यूजुअली आई एम सिटिंग। वर्क फ्रॉम होम में और ज़्यादा स्टिफनेस आ गई और मैं